सिर्फ 1 चम्मच इसे पी लो, आपको किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, गीली खांसी हो, आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द हो और खांसते खांसते आपके फेफड़े फूल जाते हो, आप बहुत ज़्यादा बेचैन हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। अगर आप अपनी खांसी को जड़ से सिर्फ और सिर्फ 1 चम्मच से ख़त्म करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको लेना है यहाँ पर दोस्तों नींबू। और ये दोस्तों नुस्खा जो है बाबा जी का बताया हुआ राम राम बहुत ही राम राम। पावरफुल और बहुत ही पुराना नुस्खा है जो मैं आपके साथ यहाँ पर आज शेयर कर रही हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी इसको शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ देखिए नींबू लेने के बाद आपको इसे तैयार कैसे करना है सारा कुछ इस वीडियो में आपको डिटेल में मैंने बताया है, तो बस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है। अब एक नींबू को आपको क्या करना है दोस्तों, इस तरह से कट कर लेना है, इसके जो बीज है ना उन्हें आपको अलग कर लेना है। नींबू का नाम सुनकर आपको लगेगा कि ये बहुत खट्टा होता है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है, तो इससे खांसी ठीक कैसे होगी? बिल्कुल हो सकती है। सिर्फ आपको नींबू लेना है और इसे इस्तेमाल करने का जो तरीका मैं आपको बता रही हूँ वो आप करके देखिएगा। आपको चाहे कैसी भी खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, बहुत ज़्यादा बलगम जमा हो गया है, अगर आपके गले में, छाती में जकड़न हो गई है, खांसते वक्त आपके फेफड़े फूल रहे हों, आपको ऐसा लग रहा हो कि आपकी छाती से ना घड़ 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 खर खर की आवाज आना शुरू हो गई है, या दोस्तों खांसते खांसते आपको उल्टियां आ जाती या फिर ऐसी खांसी हो दोस्तों जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही हो, तो आज ना इसे जरूर से आप आजमा कर देखिए। तो नींबू निकाल लिया, बीज अलग कर दिए, इसके बाद लेना है आपको काली मिर्च। ये देखिए मैंने यहाँ पर ली है ना काली मिर्च, छोटे छोटे गोल गोल दाने होते हैं, वही काली मिर्च आपको लेनी है। इसी के साथ ही आपको लेना है यहाँ पर अजवाइन। सर्दी खांसी में ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती हैं और दोस्तों ये अगर आप ना मिलाकर खाएंगे तो आप देखेंगे दोस्तों आपकी जो खांसी है जड़ से चली जाएगी। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको ना इसमें कोई भी चीज़ पाउडर वाली नहीं लेनी है, ठीक है। जैसे कि मैं अभी बता रही हूँ, अब देखिए मैंने लिया यहाँ सेंधा नमक, यहाँ जो व्हाइट वाला नमक होता है वो आपको इस्तेमाल नहीं करना है, सेंधा नमक ले लीजिएगा या काला नमक आपको ले लेना है और कूट कर हम पाउडर बना लेंगे, ठीक है। इसको कूटना ही है आपको, ठीक है, तुरंत के तुरंत ही ये पाउडर आपको तैयार करना है। ऐसा नहीं करना है कि काली मिर्च का पाउडर ले लिया, अजवाइन का पाउडर ले लिया और मिक्स कर दिया। इसको तैयार आपको इसी तरह से फटाफट करना है, ठीक है। ये देखिए अच्छे से हम क्या करेंगे, इसको कूट कर अच्छे से एकदम बारीक पाउडर जैसा बना लेंगे। यहाँ पर देखिए मैं पत्थर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप किसी खलबट्टे का यूज़ कर सकते हैं या फिर पत्थर पर डालकर भी इसको ईमानदस्ता जो होता है ना उसमें डालकर या सिलबट्टे पे डालकर अच्छे से इसको ना पाउडर बना लीजिएगा। ये देखिए अच्छे से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पिस गया है, पाउडर जैसा बन गया है। इन तीनों चीज़ों का जो मिक्सचर है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कमाल का होता है। ये सारी चीज़ें दोस्तों आपकी खांसी को, जुकाम को, आपके बलगम को, आपके फेफड़ों की सूजन को तक खत्म कर देती हैं, काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। तो यहाँ पर देखिए पाउडर मैंने बनाकर तैयार कर लिया है, ये लगभग 1 चम्मच के करीब यहाँ पर जो पाउडर है ना दोस्तों वो बनके तैयार हो चुका है। अच्छे से देखिए मैंने यहाँ पर इसको मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको साइड में रख देंगे और यहाँ जो नींबू हमने तैयार किए थे ना काट के, इनको आपको लेना है और यहाँ पर एक फॉक लेना है या कोई भी नुकीली चीज़ ले सकते हैं और उससे ना इस तरह से इसको देखिए आपको ना थोड़ा सा टैप टैप कर देना है जिससे इसका जो रस है वो बाहर आ सके, इसमें छोटे छोटे से होल बन जाएं। तो इसी तरह से दूसरा भी हम कर लेंगे, इसी तरह से 3 या 4 जितने भी आपके मतलब घर में लोग हों, सर्दी खांसी ज़्यादा हो उन सबको, तो सबके लिए भी बना सकते हैं। अब ये जो हमने मिश्रण बना के तैयार किया है ना, इसको आपको इस तरह से इस नींबू के ऊपर रखना है। ये देखिए इसी तरह से जो बाकी बचा हुआ है ना, इसको हम क्या करेंगे दूसरे नींबू के ऊपर रख देंगे। मैंने ये नुस्खा ना कई बार ट्राई किया है और बहुत ही बढ़िया है। जब भी खांसी जुकाम वगैरह होता है ना, बलगम वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाती है, खड़खड़ की आवाज़ आती है, तो मैं यही वाला नुस्खा ट्राई करती हूँ दोस्तों। बाबा जी का बताया हुआ बहुत ही पुराना नुस्खा है और यही नहीं दोस्तों आपकी दादी नानी भी इसे जरूर से बनाया करती होंगी, आप उनसे पूछ कर देखिएगा, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर इस तरह की कोई करछी ले लेना है, ठीक है, जिसके नीचे देखिए इस तरह के होल बने हुए हैं। इस तरह का कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं जिसके नीचे जाली जाली हो। इसके बाद हम क्या करेंगे, गैस पर इसको रख देंगे और गैस को हम क्या करेंगे यहाँ पर ऑन कर लेंगे। अब इसे आंच में आपको ना पकाना है, धीरे धीरे से पकाते रहिएगा। थोड़ी सी आंच में यहाँ पर तेज़ कर लेती हूँ। अब देखिए ये जो नींबू है ना, ये नीचे से भुनना शुरू हो जाएगा।
तो ये दोस्तों हमारा दूसरा स्टेप है। वीडियो बस ध्यान से देखिए तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और पावरफुल रेमेडी है। ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। मैं खुद इसे यूज़ करती हूँ, अपने बच्चों को भी देती हूँ, इसीलिए मैं आपके साथ इसको शेयर कर रही हूँ। बहुत ही पुराना और पावरफुल है ये। ठीक है, अब देखिए नीचे से आंच लगना शुरू हो गई और इसमें रस जो है ना बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। बबल्स जैसे हल्के हल्के बनना शुरू हो जाएंगे। देखिए वीडियो आप ध्यान से देखिए, आप देख सकते हैं नींबू ना हल्का हल्का सा गर्म होने लगा और बबल्स भी बनना शुरू हो गए हैं। यानी ये जो नींबू है अच्छे से गर्म हो रहा है, अच्छे से भुन रहा है। खांसी की वजह से इतना ज़्यादा बेचैन हो जाते हैं कि नींद नहीं आती, तो एक बार इसको इस्तेमाल करके देखिए, पल भर में आपकी खांसी दूर हो जाएगी और आप चैन की नींद पूरी रात सोएंगे। तो देखिए नीचे जो लौ है आप देख सकते हैं, कलर अपना चेंज करना उसने शुरू कर दिया क्योंकि इसमें से जो रस है ना टपक कर उसके ऊपर गिर रहा है। यहाँ पर आप देखिए ध्यान से, इसमें डरने की कोई बात नहीं है। गैस को आप सिम कर दीजिएगा। ठीक है, लगभग 1 से 2 मिनट में ये जो नींबू हैं बहुत अच्छे से पक जाते हैं। बहुत अच्छे से इसका जो रस है वो गर्म हो जाता है और जो चीज़ें हमने इसके ऊपर डाली हैं वो अच्छे से नींबू के अंदर तक चली जाती हैं। तो 1 से 2 मिनट लगभग हो चुके हैं। गैस को हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ना बंद कर देंगे, जिससे कि ये जो नींबू हैं हल्के से ठंडे हो जाएं। पूरी तरह से आपको ठंडा नहीं करना है और बहुत बढ़िया से ये पक गए हैं। बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। 1 से 2 मिनट घड़ी देखकर आप दीजिएगा और इसके बाद गैस को आपको यहाँ पर बंद कर देना है। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसे आपको कैसे इस्तेमाल करना है। दोनों नींबुओं को इस तरह से आपको किसी प्लेट के अंदर निकाल लेना है। तो दोनों नींबू हमारे तैयार हो चुके हैं और इसे भूनने के लिए आप इस तरह की जो जाली होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस करछी पे आपको इसलिए बताया क्योंकि कई सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास इस तरह की जाली नहीं होती है। तो करछी पे आप बहुत आसानी से भून सकते हैं क्योंकि करछी जो होती है ना ये पूड़ी निकालने वाली, ये लगभग सभी के घर में होती है। ठीक है, कोई भी जालीदार बर्तन आप ले सकते हैं। अब आपको कैसे इसको यूज़ करना है, आपको लेना है यहाँ 1 चम्मच और लेना है यहाँ पर आपको शहद। इसे आप ना ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर इसको देने वाली हूँ अपने बेटे के लिए और बेटी के लिए। ठीक है, तो 2 बार में मैं इसको तैयार कर लूँगी। आप कटोरी में ज़्यादा बनाकर भी रख सकते हैं। अब हम इसको इस तरह से, ये जो नींबू है ना इसको निचोड़ लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो हल्का गुनगुना ही आपको इसको यूज़ करना है। नींबू अभी हल्का गुनगुना है तब मैंने इस शहद के अंदर इसको निचोड़ा है। अगर जब भी आप यूज़ करें बनाए ना तो हल्का गुनगुना ही आपको इसके अंदर डालना है। ठीक है, बिल्कुल ठंडा आपको यूज़ नहीं करना है। हल्का सा गुनगुना गुनगुना ही ना आपको इसको पी लेना है और आप ना सो जाइए। आप देखेंगे आप एकदम चैन की नींद सोएंगे। बिल्कुल जो खांसी है परेशान नहीं करेगी। घर घर की जो आवाज़ है वो भी आपकी खत्म हो जाएगी। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रेमेडी और आप ना इस रेमेडी को लेने के बाद मुझे थैंक्स ज़रूर बोलेंगे। अगर आप दोस्तों सर्दी, खांसी, बुखार, घर घर की जो आवाज़ होती है, छाती में जकड़न, बलगम, किसी से भी बहुत ज़्यादा परेशान है तो आज ही इस रेमेडी को देखकर इस रेमेडी को आप बनाइए और ट्राई कीजिए और फिर देखिए इसका जादू। देखिए मैं दोनों बच्चों को अपने दे रही हूँ। जब भी उन्हें सर्दी खांसी होती है, इस तरह से मौसम जब चेंज होता है ना तो बहुत ज़्यादा घर घर की आवाज़ आने लगती है, सर्दी खांसी जो है असर करने लगती है। तो मैं दोनों को देती हूँ और बहुत ही ज़्यादा उन्हें टेस्टी लगता है क्योंकि हमने इसके अंदर शहद मिलाया है। तो पीने में भी ना बिल्कुल दिक्कत नहीं करते हैं। आप भी पी के देखिए, आपको भी बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगेगा। ज़रूर से इसको ट्राई कीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिएगा क्योंकि बाबा जी का बहुत ही पावरफुल नुस्खा मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पर शेयर किया है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इसे फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर, जहां पर भी आप लोगों से मिलते जुलते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। कल फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो में। धन्यवाद, नमस्ते।